अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं काशिफ नवीद और आज की इस शॉर्ट वीडियो में मैं आपको ये सिखाऊंगा कि हम लोग पेन ड्राइव को यूज़ करके किस तरीके से रैम को अपग्रेड कर सकते हैं। यानी मिसाल के तौर पर अगर आप कोई ओल्ड पीसी यूज़ कर रहे हैं, मिसाल के तौर पर आपके पास कोई पुराना कंप्यूटर है, उसमें रैम कम है, तो आपने पेन ड्राइव को यूज़ करके उस रैम की क्वालिटी को कैसे बढ़ाना है ताकि उसका जो तरीक़ाकार है काम करने का वो थोड़ा और अपग्रेड हो जाए। ज़्यादा नहीं लेकिन काफ़ी हद तक अपग्रेड हो जाता है। तो हम लोगों ने ये कैसे करना है, चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहले अब आप लोगों ने माय कंप्यूटर खोलकर ये देखिए, मेरे पास जो पेन ड्राइव है वो तकरीबन 16 GB की है। आपने जस्ट प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद यहाँ पर लिखा होगा रेडी बूस्ट, यानी रेडी बूस्ट के ऊपर आपने जस्ट क्लिक करना है। उसके बाद डू नॉट यूज़ दिस डिवाइस, कि हम लोगों ने इस डिवाइस को यूज़ नहीं करना, लेकिन हम लोग करेंगे डेडिकेट दिस डिवाइस टू रेडी बूस्ट। और उसके बाद अगर आप लोगों ने MB कोई सिलेक्ट करने हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, और अगर नहीं करना चाहते हैं तो आप ना करें। और उसके बाद जस्ट अप्लाई कर देना है। और उसके बाद सिंपल ओके कर लेना है। अब ये देखें, हम लोगों की जो है वो बूस्ट हो चुकी हैं। पहले ये बिल्कुल खाली थी और जो इन्होंने अपग्रेड कर दिया है इस चीज़ को, क्योंकि 10.9 GB हमारे पास फ्री है। पहले ये फुल खाली थी, जबकि 4 GB की जो है वो एक तरह से अब भर चुकी हैं। ये देखिए बिल्कुल आपके सामने है। इस तरीके से आप अपने रैम को अपग्रेड करवा सकते हैं पेन ड्राइव को यूज़ करके। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।